दोस्तों आपने यह तो कभी नोटिस किया होगा कुत्ते अपनी पूंछ को क्यों हिलाते हैं। अगर आप नहीं जानते तो आइए जानते हैं। दोस्तों हर प्राणी की एक ना एक लैंग्वेज तो होती ही है। वहीं कुछ जानवर आपस में कम्युनिकेशन करने के लिए अपने अंगों का प्रयोग करते हैं। दोस्तों कुत्ते अपनी फीलिंग्स और इमोशनल को बताने के लिए अपनी पूंछ का इस्तेमाल करते हैं। वहीं इनके कान खड़े होने पर ये सतर्क और चौकन्ने हो जाते हैं, यानी कोई खतरा से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। वहीं पूंछ नीचे हो जाने पर ये डरे हुए होते हैं। वहीं ये उछल कूद करने पर ये काफी खुश होते हैं। वहीं इनके कान नीचे झुक जाने पर ये काफी मायूस हो जाते हैं। वहीं आपसे नाराज हो जाने पर ये आप पर भौंकने लगते हैं। वहीं आपको याद करने पर ये कुछ इस प्रकार आवाज निकालते हैं। वहीं बीमार हो जाने पर बार बार अपना सर दीवार में रगड़ते हैं। तो दोस्तों अब आप जान चुके